नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल प्राचीन रामबाण नुस्खे में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आपके 1 साल तक के नन्हे शिशु को सर्दी खांसी से छुटकारा दिलवाने में सहायक होंगे, उसकी मदद करेंगे ये आसान से घरेलू उपचार। आप अपनाएंगे तो आपके बच्चे को दवाई देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप इस तकलीफ को दूर कर सकेंगे, क्योंकि सर्दी के मौसम में बहुत से बच्चों को सर्दी और खांसी होने की संभावना अधिक होती है। इसलिए बच्चे को परेशानी होने पर माँ को भी बहुत परेशानी उठानी पड़ती है। नन्हे शिशु का नाक जब बंद हो जाता है तो उसको सांस लेने में परेशानी आती है। वह दूध नहीं पी पाता है, वह बहुत ज़्यादा परेशान होता है। इसलिए दोस्तों हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ आसान और घरेलू उपचार। दोस्तों अगर आप चाहते हैं आपके दोस्त और रिश्तेदार भी स्वस्थ रहें तो आप इस वीडियो को उनके साथ शेयर करें, लाइक करें और हमारी सदस्यता लेना ना भूलें, जिससे आप तक हमारे नए नए वीडियो आते रहें। जानते हैं कुछ घरेलू उपचार। सबसे पहले दोस्तों आप इस बात का ध्यान रखें कि 6 माह तक बच्चे को माँ का दूध जरूर पिलाएं और 1 साल तक बच्चे को माँ का दूध पिलाएं तो और भी बहुत अच्छा है, लेकिन 6 माह तक तो पिलाना बहुत आवश्यक है। इससे बच्चे को बीमारी से लड़ने में ताकत मिलेगी, वह बीमार नहीं पड़ेगा। इसके साथ ही सर्दी खांसी से निपटने के लिए आप कुछ लहसुन की कलियां, थोड़ी सी अजवाइन को तवे पर सेंक लें। इसको सेंकने के बाद इसको साफ कपड़े में बांधकर इसकी टाइट पोटली बना लें। इस पोटली को अपने शिशु के शरयाने के पास रख दें। इसकी महक से शिशु की बंद नाक है जो सांस लेने में परेशानी हो रही है, इससे शिशु को राहत मिलेगी। इन दोनों की खुशबू से बच्चे की नाक खुल जाएगी और वह आराम से सांस ले पाएगा। बस इस बात का ध्यान रखें कि शिशु इसको मुंह में ना डालें, उसकी पहुंच से दूर रखें और आप ध्यान दें। सर्दी और जुकाम से राहत पाने के लिए 1 या 2 लहसुन की कलियों को बारीक बारीक काट लें। इन कलियों को सरसों के तेल में हल्का सा भून लें। जो तेल बचा है उस तेल से आप शिशु के हाथों पैरों पर मालिश करें। इससे शिशु को सर्दी और जुकाम में राहत मिलेगी। इसके अलावा आप सूखी हल्दी लें, जो साबुत हल्दी होती है, और उसको तवे पर आप सेक लें। इसके बाद इसमें कुछ बूंदे पानी मिला लें और एक पेस्ट तैयार करें। इस पेस्ट को शिशु शिशु के हाथ पैरों पर और सीने पर लगाएं। इससे भी आपके शिशु को सर्दी जुकाम में राहत मिलेगी। दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।